चलो मैं स्वर्ग में चली जाती हूँ। अरे ये क्या स्वर्ग में स्वर्ग चले बंद हो जाती गया? हो? आखिर मैंने कौन सा पाप किया? चलो देखती हूँ। माँ तुम कहाँ हो? अरे ये शेर का बच्चा माँ अकेले है। कहाँ हो? इसकी माँ मेरी माँ का शिकार कर रहा है। मैं इसे पानी में गिरा देती हूँ। मुझे अरे, उस शेर के बच्चे पानी को में नहीं गिरा मारना दिया। था। अब मैं नर्क में जा रही हूँ। मैं तो शेर हूँ, मुझे नर्क ही मिलेगा। अरे ये क्या नर्क ही दरवाजा क्यों बंद मिलेगा। हो गया? मैं ऐसा कौन सा पुण्य का काम किया हूँ? चलो देखते जिससे हैं। मुझे अरे यहाँ तो स्वर्ग हिरन का मिलेगा। बच्चा है, चलो शिकार करते हैं। अरे ये तो बहुत ही मासूम है, इसे नहीं खाऊंगा। अरे इस बच्चे को खा क्यों नहीं रहा है? दोस्तों, आपके दिल में हिरन के लिए थोड़ा सा भी प्यार है तो वीडियो को एक लाइक करके लाइक चैनल और को चैनल को सब्सक्राइब कर दो सब्सक्राइब कर प्लीज। इस बच्चे को छूने से पहले मुझसे लड़ना पड़ेगा। अच्छा, मैंने हिरन के बच्चे को बचाकर अच्छा, पुण्य इसलिए कमाया है, स्वर्ग तभी तो मिला। मेरे लिए स्वर्ग खुला है।